सबसे पहले मुझे इन न्यूज एंकरों से एक सवाल है, तुम लोगों को सीधा बात करना नहीं आता क्या? हमेशा भौंकते रहते हो कुत्तों की तरह। चैन से सोना है तो लवड़ू तू सोएगा तभी तो हम चैन से सो पाएंगे। न्यूज दिखा रहा है थिएटर में नाटक चालू, समझ में नहीं आता। कंगना का कुत्ता हो गया फरार, आखिरकार कहाँ गया कंगना का कुत्ता? तुझे क्या करना है? वो तेरे स्टूडियो के नीचे कुत्ते सोते रहते हैं, उनको कभी प्यार से एक बिस्कुट खिलाया तूने? नहीं, क्योंकि कुत्ता कुत्ते को बिस्कुट क्यों खिलाएगा, खुद खाएगा। देखिए कंगना का कुत्ता गलियों में कुत्तियों के साथ रंग रलिया मनाता पकड़ा गया। तू क्या कर रहा था वहाँ? कॉन्डम देने गया था उसको? कंट्रोल भाई कंट्रोल, पेटा वाले बैंड बजा।